कुछ ऐसे छपरी यूट्यूबर जो अपने ट्रैक्टर को सबसे ज्यादा पावरफुल समझते हैं, लेकिन उनके ट्रैक्टर में बिल्कुल भी पावर नहीं है। और लास्ट वाला तो टोचन में बार बार हारने के बाद भी छपरी गिरी नहीं छोड़ रहा है। नंबर 3 पर है नंदी ट्रैक्टर वाला, जो लोगों को टोचन के लिए चैलेंज देता रहता है, लेकिन टोचैंकिंग टीम के शेरा ट्रैक्टर ने इसकी तगड़ी रेल बनाई थी। नंबर 2 पर है लकी गोल्डस्मिथ, जो अपने ट्रैक्टर को इतना पावरफुल समझता है कि इसके सामने कोई टिक ही नहीं पाएगा, लेकिन आए दिन इसका ट्रैक्टर टूटता ही रहता है। नंबर 1 को जानने से पहले जो भी निशु भाई के बाद रोहित भाई को दिल से सपोर्ट करता है, वो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। नंबर 1 पर है गुरुवीर, जो अपने ट्रैक्टर को भारत का सबसे पावरफुल ट्रैक्टर समझता है, लेकिन जिस दिन टोचन किंग टीम से भिड़ गया, सारी अकड़ ठिकाने